यूसुफी लस्सी एंड रेस्टोरेंट, शहर हैदराबाद की मशहूर मारूफ यूसुफी लस्सी आपके दिलों को ठंडक और गर्मी में सुकून और राहत के लिए आज ही तशरीफ लाए। साल के 12 महीने दस्तयाब यूसुफी लस्सी एंड रेस्टोरेंट, न्यू मल्लेपल्ली, नोबल टॉकीज क्रॉस रोड, हैदराबाद। राज्यपाल डॉक्टर तमिली साई सुंदर राजन ने गुरुवार को शैक्षणिक संस्थानों में सर्वांगीण नवाचार को बढ़ावा देने के लिए आह्वान किया। उन्होंने कहा, छात्रों से मेरी अपील है कि वे शुरू से ही शोध में भाग लें और मानव जाति के लिए अपना योगदान दें। राज्यपाल यहां आईआईटी हैदराबाद के छात्रों द्वारा विकसित जीवन लाइट स्मार्ट मेडिकल आईसीयू वेंटिलेटर के शुभारंभ के अवसर पर बोल रहे थे। उन्होंने कोविड-19 महामारी के खिलाफ लड़ाई में देश की मदद करने वाले नवाचारों और नई स्वदेशी तकनीकों की श्रृंखला के साथ आईआईटी हैदराबाद और उसके छात्रों के प्रयासों की सराहना की। दूसरी लहर के दिनों को याद करते हुए जब चिकित्सा ऑक्सीजन की भारी मांग थी, डॉक्टर तमिली साई सुंदर राजन ने कहा कि उन्हें विभिन्न वर्गों के लोगों से ऑक्सीजन की आपूर्ति के साथ बिस्तर मांगने के लिए उन्मत्त फोन आते थे। उन्होंने कहा, स्मार्ट मेडिकल आईसीयू वेंटिलेटर जैसा नवाचार मुझे एक डॉक्टर और राज्यपाल के रूप में बहुत खुश करता है, क्योंकि ये इस तरह के नवाचार है जो हमें कई कीमती जीवन बचाने में मदद करते हैं। उसने कहा, राज्यपाल ने कहा कि आत्मनिर्भरता पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जोर और पहल और राज्य सरकारों के प्रयास से भारत ने कई विकसित देशों की तुलना में महामारी को बेहतर तरीके से संभाला। मैं अपने देश के वैज्ञानिकों और नवोन्मेषकों को इस अवसर पर उठने और महामारी का मुकाबला करने के लिए स्वदेशी टीकों, दवाओं, चिकित्सा प्रौद्योगिकियों और उपकरणों के साथ आने के लिए सलाम करता हूँ। डॉक्टर तमिली साई सुंदर राजन ने बड़े पैमाने पर नवाचार और अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए युवा नव प्रवर्तकों और आईआईटी हैदराबाद की सराहना की।